Hello everyone, my name is Abhishek Kumar and I am working as a scientist in DRDO. From last 2 years, I have been teaching all the subjects of electronics and telecommunication engineering. So, for today's class, I will give you the brief overview about two subjects of AMIE, that is circuit theory and field theory. Okay, so I will discuss the brief overview of these two subjects for AMIE exam. Okay, so let us start. So, if you see the AMIE syllabus, so these subjects are divided in group A and group B. So in group A, you will have the circuit theory part, and in group B, we are having field theory part. Okay, so if you see the question paper of AMIE exam, you can see we are having question 1, 2, 3, and 4. Suppose in group A, if you are having 4 questions, then in that case, you have to attempt only 2 questions. Okay, any 2 questions you can attempt. In group B, the same conditions will be there. And another group C is there also. In group C, they will merge the questions from these two subjects like field theory and circuit theory. And that two are only objective type mostly, or some statement types question. Okay, and we have to attempt all the questions in this group C. But for group A and group B, with these 4 questions, you have to attempt only 2 questions. Okay, so let us start with group A, that is field theory part. Okay, so the entire syllabus is divided into group A and group B. Okay, and group A we will cover circuit theory part, and in group B we'll cover field theory part. Okay, so if you'll talk about the overview of the syllabus, we'll start with graph of a network. Okay, another module is network theorems. Okay, so now I'm talking about this group A part, that is circuit theory. Later we'll discuss field theory part. Okay, so in circuit theory part, if you will start with graph of a network, in this we are having some subtopics. So like graph theory. Okay, one chapter is graph theory. Okay, in graph theory we'll see about many subtopics like loop, what is loop, what is tie set matrix, all these things. Okay, these are very important topics. So if you see the previous year questions, you will 100% see questions from this topic like graph theory. Okay, so what we'll cover in graph theory, we'll see the concept of tree, loop, node pair, voltages, tie set matrix, all these things. Okay, so there will be one question from graph theory always. If you see the any previous year questions, you will get compulsory question from this topic, that is graph theory. Okay, so and then the other subtopics inside this module is like Laplace transform, Fourier series. Okay, so basically what we'll do in circuit theory, why we are reading this part like Laplace transform and Fourier, see, these are the topics of signal and system. Okay, like in mathematics also we used to study about Laplace transform and Fourier series, all these things. Okay, but we'll use the application of this Laplace transform to solve the circuit, networks or circuits. Okay, so like how we can apply Laplace transform to solve the circuit. Okay, so like in syllabus it is mentioned, the application of Laplace transform for solving transient equations of electrical circuits. Okay, so based on the application of Laplace transform, how we can solve the transient circuits. Okay, so using the application of Laplace transform, we'll solve transient circuits. Okay, like we will be given some electrical circuits, and while with the usage of this Laplace transform application, we'll solve the unknown parameters like current with time, voltage with time. Okay, all these things, power, energy, all these things using this Laplace transform application. Okay, so we'll discuss also to what is transient circuits, all these things we'll discuss.
Okay, and the other part is what? Network theorems. In this network theorems, we are having many theorems like Norton's theorem, Thevenin's theorem, superposition theorem, maximum power transfer theorem, correct? Telegen's theorem. So all these theorems are very important. So we are having, I think, 5 to 6 theorems, and you will surely get questions from these network theorems. Okay. So, and other than that, we are having two port networks like Z parameter, Y parameter, ABCD parameter, admittance parameter. Okay. So these two port networks, network theorems, and these Laplace transform application for solving the electrical circuits and the graph theory. These are the most important topics. Each and every year you will get questions from these topics. 100%. Okay. So if you'll talk about the most important one, this graph theory is very important. Each and every year one question will be there compulsory. And from network theorems also. You have to read all theorems. Okay, so in our video lectures, we have started with the basics. अगर आपको बोला जाए कि नेटवर्क थ्योरम से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस अगर आते हैं तो अगर कोई उससे उसके पहले क्या होगा कि आपको थ्योरम के बारे में बताया जाएगा, व्हाट इज थेवेनिन थ्योरम, किसी या नॉर्टन थ्योरम, जो भी थ्योरम से, बट उनसे भी पहले आपको बेसिक्स क्लियर होने चाहिए. लाइक कोई भी थ्योरम का आप यूज कर रहे हैं कोई सर्किट को सॉल्व करने के लिए, उससे पहले आपको बेसिक्स क्लियर होने चाहिए. लाइक जो कंपोनेंट्स होते हैं, लाइक रेजिस्टर, इंडक्टर, कैपेसिटर क्या होते हैं, वोल्टेज क्या होता है, करंट क्या होता है, जो बेसिक लॉ है KCL, KVL, किरचॉफ करंट लॉ, किरचॉफ वोल्टेज लॉ, ये सब बेसिक्स आपको क्लियर होने चाहिए. देन ओनली यू कैन सॉल्व द क्वेश्चंस रिलेटेड टू दिस नेटवर्क थ्योरम्स, ओके, एंड दिस ग्राफ थ्योरीज. सो नेटवर्क सर्किट जो है काफी इजी टॉपिक है, सॉरी सर्किट थ्योरी, ये काफी इजी सब्जेक्ट है, बट आपके बेसिक्स क्लियर होने चाहिए. लाइक वोल्टेज क्या होता है, करंट क्या होता है, नोड एंड नोडल एनालिसिस, KVL, KCL कैसे लगाते हैं, किस सर्किट में कौन सा यूज करना इजी रहेगा, ये सारी चीज आपको क्लियर होंगी. तो जब आप हमारे लेक्चर को फॉलो करिएगा, देन उसमें हमने एकदम बेसिक से स्टार्ट किया है, कंपोनेंट से लेके फिर जो बेसिक्स लाइक KCL, KVL ये सब लगाना, वोल्टेज करंट फाइंड करना, इन सब के बेसिक डेफिनेशन, फॉर्मूलेज सब कुछ डिस्कस किया हमने, ठीक है. तो वो सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी. तो फिर उसमें आपको AC सर्किट भी आएगा जिसमें आपको रेजोनेंस के बारे में आप पढ़िएगा, बैंडविड्थ क्या होता है, क्यू फैक्टर क्या होता है. सो ये सारी चीजें कवर की गई हैं, ठीक है. सो जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, मतलब वो मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि जिनसे क्वेश्चन आने ही आने हैं, कंपल्सरी क्वेश्चन है ईच एंड एवरी ईयर, ओके. सो कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं, इनके अंदर और भी सब टॉपिक्स हैं जो कि अभी मैं आपसे नहीं डिस्कस कर रहा बिकॉज वो काफ़ी लेंदी हो जाएगा. मेरा आज का पर्पज़ ये है कि आपको एक ओवरव्यू देना कि कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं जिनसे कंपलसरी क्वेश्चन आने ही हैं, और उसको हम किस वे में अपने लेक्चर्स में हमने उसको पढ़ाया है, ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है. सो ये तो हो गया सर्किट थ्योरी का पार्ट, हो गया, ठीक है. अगर इसमें और भी कुछ टॉपिक्स हैं जिसे मैंने बताया, लैपलास ट्रांसफॉर्म का यूज करना, फोरियर सीरीज का, एक्सपोनेंशियल फोरियर सीरीज का, इनिशियल एंड फाइनल वैल्यू थ्योरम, ये सब इसके अंदर आ जाते हैं, ठीक है. सो बेसिकली अगर मैं कंक्लूड करूँ सर्किट थ्योरी पार्ट को, जो इसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, तो आपको ग्राफ थ्योरी आना चाहिए, आपको लैपलेस ट्रांसफॉर्म आना चाहिए, और उसके एप्लीकेशन को किस तरह से इलेक्ट्रिकल सर्किट में अप्लाई करके सॉल्व करना, ये आना चाहिए. और फोरियर सीरीज ये सब इंपॉर्टेंट है, बट लैपलेस ट्रांसफॉर्म का जो यूज़ है सर ट्रांजिएंट सर्किट्स को सॉल्व करने के लिए, वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कंपलसरी क्वेश्चन आएगा. और ग्राफ थ्योरी से आएगा, लाइक ट्री, लूप, इस भी टाइसेट मैट्रिसेस से कंपलसरी क्वेश्चन है, और नेटवर्क थ्योरम से. तो ये दो तीन चीज़ें ऐसे टॉपिक्स हैं जो अगर आप कर लेते हैं तो आपको मतलब श्योर है कि आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे उसमें, फुल्ली ऑलमोस्ट ऑल क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाएंगे विदाउट एनी डाउट, ओके. सो अगर हम अपने मॉडल इंस्टीट्यूट की बात करें, जिसमें हमने ऑलरेडी मैंने सारे दोनों सब्जेक्ट कवर कर रखे हैं, तो उसमें जो लेक्चर्स हैं आपको एकदम बेसिक से स्क्रैच से लेकर परफेक्ट, अलग लो लेवल से हाई लेवल तक सब कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप समझाया गया. आप जब नेटवर्क थ्योरम्स में आएंगे तो उससे पहले आपको सारे बेसिक्स बताए गए हैं. देन सो आप जब नेटवर्क थ्योरम्स के लेक्चर फॉलो कर रहे होंगे तो आपके बेसिक्स क्लियर रहेंगे, तो आप इजिली उसको कैच कर पाएगा और उसको न्यूमेरिकल में अप्लाई करके आप न्यूमेरिकल भी इजिली सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है. सो ये हमारा इंटेंशन है. सो इस वे में हमने सारे टॉपिक्स को कवर किए हैं. सो ओके, सो अगर मैं कंक्लूड कर रहा हूँ इस टॉपिक को, सर्किट थ्योरी पार्ट को, एक ब्रीफ ओवरव्यू होता है. नाउ कम टू द सेकेंड पार्ट, दैट इज ग्रुप बी पार्ट, एंड ग्रुप बी वी आर हैविंग विद सब्जेक्ट फील्ड थ्योरी, और यू कैन कॉल इट एज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी, ओके. सो इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी वी आर हैविंग सम मेजर टॉपिक्स लाइक यू टॉक अबाउट द सिलेबस फॉर AMI एग्जाम,
we are having first like vector and vector calculus, second one is electrostatics, and third one is magnetostatic, and fourth one time varying fields. So पूरे EMT में जो आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, ऐसे तो बहुत है बट जो अभी मेनली मैं अभी बता रहा हूँ, लाइक मैक्सवेल इक्वेशन, बाउंड्री कंडीशंस एंड दिस वेक्टर ऑपरेटर्स, जो कर्ल, डाइवर्जेंस और ग्रेडियंट, ये तीन चीजों को आपने समझ लिया देन आपका EMT कंप्लीट है ऑलमोस्ट. ठीक है, सो इन्हीं के आसपास चीजें घूमती रहेंगी, सारे कॉन्सेप्ट इन्हीं के आसपास है. ठीक है, सो अगर हम इस ग्रुप बी की बात करें जिसमें फील्ड थ्योरी का बात कर रहे हैं, तो अगर वेक्टर में, अगर सपोज हम इस टॉपिक की बात करें वेक्टर वेक्टर कैलकुलस, तो इसमें जो लाइक डाइवर्जेंस, कर्ल, ओके, ग्रेडियंट, ठीक है, डाइवर्जेंस, कर्ल, ग्रेडियंट, इनके बारे में पढ़ेंगे, स्टोक्स थ्योरम, हेल्महोल्ट्ज़ थ्योरम, ये सारी चीजें पढ़ेंगे, यूनिकनेस थ्योरम. ठीक है, सो हमने यहीं से स्टार्ट की. ये जो वेक्टर वेक्टर कैलकुलस वैसे तो बहुत ही वास्ट टॉपिक है, मैथमेटिक्स में भी आप पढ़ते हैं, बट EMT में इसका क्या इंटरप्रिटेशन है, क्या यूज है, उसके बेसिस पे यहाँ पे हमने कवर किया है. ठीक है, सो ये कर्ल क्या है, डाइवर्जेंस क्या है, इसका फिजिकल इंटरप्रिटेशन क्या है, किस चीज को शो कर रहा है. सपोज अगर मैं इसकी बात करूँ, तो मैं जैसे अगर एक मैक्सवेल इक्वेशन लिखता हूँ, डाइवर्जेंस ऑफ डी इज इक्वल टू रो बी, सॉरी लेट मी राइट हियर, डाइवर्जेंस ऑफ डी इज इक्वल टू रो बी. ओके, सो डाइवर्जेंस ऑफ डी इज इक्वल टू रो बी एंड डाइवर्जेंस ऑफ बी इज इक्वल टू जीरो. दिस आर नथिंग बट मैक्सवेल इक्वेशन, जो हमने आपको जब आप लेक्चर फॉलो करेंगे सारी चीज आपको पता होंगी. तो जैसे मैं अभी एक फिजिकल इंटरप्रिटेशन बता रहा हूँ, जस्ट फॉर एग्जाम्पल डाइवर्जेंस को इस तरह से डिनोट करते हैं, डेल्टा ऑपरेटर और एक डॉट, है ना. ठीक है, डाइवर्जेंस ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी, डाइवर्जेंस ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी. ठीक है, सो डाइवर्जेंस क्या शो करता है, फिजिकल इंटरप्रिटेशन ये है EMT में इसका एप्लीकेशन, कि आइसोलेटेड सोर्स प्रेजेंट है या नहीं, यानी किसी भी फैक्टर फील्ड का अगर डाइवर्जेंस नॉन जीरो है, यानी कि उस केस में आइसोलेटेड सोर्स प्रेजेंट है. डाइवर्जेंस जीरो यानी कि उस केस में आइसोलेटेड सोर्स प्रेजेंट नहीं है. सो अगर मैं ये बोलता हूँ डाइवर्जेंस ऑफ डी इज इक्वल टू रो बी, इट मीन सपोज एक पॉजिटिव क्यू चार्ज है, तो इससे जो फील्ड रेडियली आउटवर्ड रेडिएट करेगा लाइक दिस, है ना, तो ये डाइवर्ज कर रहा है. सो यहाँ पे डाइवर्जेंस क्या है, नॉन जीरो है, है ना, नॉन जीरो वैल्यू, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड के केस में आइसोलेटेड सोर्स या चार्ज एग्जिस्ट करता है, करेक्ट. बट इफ यू सी इन द केस ऑफ मैग्नेटिक फील्ड, डाइवर्जेंस ऑफ समथिंग इज जीरो मीन्स इट इज मेकिंग ए क्लोज पाथ, लाइक सपोज वी आर हैविंग नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल, करेक्ट. सो नॉर्थ में इस तरह से मैग्नेटिक फील्ड निकला, ये यहाँ एंटर किया, लाइक इस तरह से क्लोज पाथ बनाया. सो हमको ये, यानी कि इस केस में मैग्नेटिक फील्ड के केस में इसने क्लोज पाथ बनाया, मैग्नेटिक फील्ड यानी नॉर्थ से साउथ. ओके, सो हमने क्या देखा, अभी मैंने क्या इंटरप्रिटेशन बताया, कि डाइवर्जेंस क्या शो करता है, आइसोलेटेड सोर्स प्रेजेंट है नहीं. सो इस केस में डाइवर्जेंस जीरो है, यानी मैग्नेटिक फील्ड के केस में आइसोलेटेड सोर्स एग्जिस्ट नहीं करता है. कैसे, कभी भी आप ये नहीं बोल सकते हैं कि नॉर्थ या साउथ आइसोलेटेड फॉर्म में एग्जिस्ट करेगा, दे आर ऑलवेज अपीयरिंग पेयर, है ना, नॉर्थ या साउथ एक पेयर में रहेगा. कभी आइसोलेटेड हम नहीं बोल सकते हैं कि ये नॉर्थ ये साउथ, ऐसे आइसोलेटेड फॉर्म में नहीं बोल सकते, है ना, ये पेयर में ही रहते हैं, करेक्ट. सो यानी ये वैलिड है, डाइवर्जेंस यहाँ पे जीरो, यानी कि बिकॉज आइसोलेटेड सोर्स मैग्नेटिक फील्ड के केस में एग्जिस्ट नहीं करता, नॉर्थ या साउथ पोल आइसोलेटेड फॉर्म में नहीं, एक पेयर में ही रहते हैं ना, बट यहाँ पे आइसोलेटेड सोर्स एग्जिस्ट करता है. सो एक फिजिकल इंटरप्रिटेशन था जो मैंने ऐसे जस्ट आपको विद इन शॉर्ट टाइम बताया. ये सारी चीजें लेक्चर्स में है बट मैं जस्ट आपको एक ब्रीफ आइडिया दे रहा था, है ना. इस तरह से हम चीजों को फिजिकली इंटरप्रेट करके पढ़ेंगे, सिर्फ मैथमेटिकली इक्वेशंस रटने का नहीं है. ठीक है, तो इस तरह से हम कवर करेंगे चीजों को. ओके, एंड और कर्ल जैसे आपको पता है कि हाँ रोटेशन को शो करता है, करेक्ट. सो सपोज मैं लिखता हूं कर्ल ऑफ ई इज जीरो एंड कर्ल ऑफ ई इज इक्वल टू माइनस डो बी बाई डो टी. सो ये होता है स्टैटिक केस में. ठीक है, ये होता है टाइम वेरिंग केस. ठीक है, यानी कि जब मेरा फील्ड स्टैटिक फील्ड है, जब मेरा इलेक्ट्रिक फील्ड टाइम वेरिंग फील्ड है, तो उस केस में देखिए मैक्सवेल इक्वेशन चेंज हो रहे हैं, है तो मैक्सवेल इक्वेशन है. यानी कि स्टैटिक केस में अब कर्ल से अगर हम फिजिकली क्या इंटरप्रेट कर पा रहे हैं वो मैं बताना चाहूँ, तो कर्ल ऑफ समथिंग इज जीरो यानी कि उसका रोटेशन नहीं हो रहा है ना. कर्ल ऑफ समथिंग इज नॉन जीरो मीन्स वो रोटेट कर रहा है, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड स्टैटिक केस में रोटेट नहीं करता है, बट टाइम वेरिंग केस में इलेक्ट्रिक फील्ड रोटेट करता है. ठीक है, स्टैटिक केस में सपोज एक प्लस क्यू चार्ज है,
तो इस तरह से मैंने बोला कि फील्ड आउटवर्ड निकलेगा ना, तो ये रोटेशन तो नहीं हो रहा है, बट टाइम वेरिंग केस में इलेक्ट्रिक फील्ड रोटेट करता है। कैसे, जस्ट मैं आपको एक शॉर्ट टाइम में बता देता हूँ। सपोज मैं यही चार्ज में बोल रहा हूँ कि टाइम वेरिंग केस है, यानी कि जो मेरा चार्ज है वो ऑसिलेटिंग चार्ज है, इट मीन्स एसिलेटेड चार्ज है, यानी चार्ज मेरा नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है। इन दैट केस जो फील्ड टाइम वेरिंग फील्ड प्रोड्यूस होगा लाइक दिस, ठीक है, ये क्या होंगे, क्लोजली इंट्रैक्ट करने लगेंगे, इतने क्लोज प्रॉक्सिमिटी में आ जाएंगे। सो इससे क्या होगा, एक इलेक्ट्रिक फील्ड का रोटेशन प्रोड्यूस होगा, ठीक है। तो टाइम वेरिंग केस में ये जस्ट मैंने आपको एक एग्जांपल दिया है, ठीक है, चीजों को हम इस तरह से पढ़ेंगे, ये मैं आपको बता रहा हूँ, जो आप ऑलरेडी मैंने लेक्चर रिकॉर्ड कर रखे हैं। सो अगर आपको जब ये लेक्चर लेने होंगे, सो यू कैन बाय फ्रॉम द गिवन नंबर जो आपके स्क्रीन पे शेयर किया जाएगा, और या फिर आप ऐप के थ्रू उसको परचेज कर सकते हैं, रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं, ठीक है। सो ये तो हो गया इस टॉपिक, तो इसको हम इस तरह से फुल डिटेल में जाएंगे। देन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में आ गए, तो इसमें हम पढ़ेंगे गॉस लॉ के बारे में, जितने भी है ना, लाइक मैक्स बाउंड्री कंडीशंस के बारे में पढ़ेंगे, यूनिकनेस थ्योरम हो गया, कंटिन्यूटी थ्योरम हो गया, सारी चीज़ें पढ़ेंगे। मैग्नेटोस्टैटिक्स में हम पढ़ेंगे एम्पेयर्स लॉ, फैराडे लॉ, इस सब के बारे में। देन टाइम वेरिंग फील्ड्स, इसमें हम किसके बारे में पढ़ेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट, टाइम वेरिंग फील्ड्स में हम मैक्सवेल इक्वेशन के बारे में पढ़ेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पूरी ईएमटी का बेस है। टाइम वेरिंग फील्ड्स में और वेव किस तरह से प्रोपेगेट करता है ये पढ़ेंगे, वेव इक्वेशंस पढ़ेंगे, है ना, उनके सॉल्यूशन निकालेंगे, वेव हमारा यूनिफॉर्म प्लेन वेव के बारे में पढ़ेंगे, है ना। और टाइम वेरिंग फील्ड्स में और जैसे लाइक वेव जब हमारा एक मीडियम से दूसरे मीडियम प्रोपेगेट कर रहा है तो क्या उसके चेंजेस रहेंगे, वो सब चीज़ों के बारे में डिटेल में देखेंगे। लाइक फर्स्ट मीडियम सपोज हमारा डायलैक्ट्रिक है, सेकेंड मीडियम कंडक्टर है, तो उसमें जब वेव हमारा डायलैक्ट्रिक से कंडक्टर में जाएगा तो किस तरह से चेंजेस होंगे, बिहेव करेगा, वो सब प्रोपेगेशन के बारे में कॉन्स्टेंट हर चीज़ के बारे में पढ़ेंगे उसमें। लाइक उसमें भी फिर हम पढ़ेंगे वेव किस तरह से इंसिडेंट कर रहा है, लाइक नॉर्मल इंसिडेंट कर रहा है या किसी एंगल पे। सो नॉर्मल इंसिडेंट है ना, नॉर्मल इंसिडेंस अक्रॉस डायलैक्ट्रिक टू कंडक्टर, ओब्लिक इंसिडेंस अक्रॉस डायलैक्ट्रिक टू कंडक्टर, सारी चीज़ों को, रिफ्रैक्शन है ना, सारी चीज़ें के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें जब हम जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है लाइक जिससे क्वेश्चन आने ही आने हैं, मैक्सवेल इक्वेशंस, बाउंड्री कंडीशंस, ओके। सो ये जो अगर आपको कर्ल डाइवर्जेंस ये समझ में आ जाता है और मैक्सवेल एंड बाउंड्री कंडीशन समझ में आता है, आपका ईएमटी कंप्लीट हो गया है, ठीक है। सो आई हैव कवर्ड ऑल दिस टॉपिक्स इन फुल डिटेल, ओके, नो वेयर यू विल फाइंड द कंटेंट लाइक दिस, ओके। मैं आपको ये श्योरिटी दे सकता हूँ कि जो कंटेंट हमने कवर किया है, आपको इंडिया के किसी भी इंस्टीट्यूट का लेक्चर को अगर आप फॉलो करते हैं, आपको ऐसा कंटेंट नहीं मिलेगा, फुल्ली यूनिक एंड इन मच डेप्थ, इसके मैं गारंटी ले सकता हूँ, ठीक है। तो इसमें देखिए, और जो भी चीज़ें मैं आपको बताऊँ, कुछ भी इसमें ईएमटी एक्चुअली जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको जनरली टफ लगता है, बहुत सारी चीज़ें उनके दिमाग के ऊपर से निकल जाते हैं, बिकॉज बेसिक्स स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं। सो अगर आप मेरे लेक्चर्स को फॉलो करिएगा तो जिस स्टेप से मैं इसमें स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ूंगा, तो आपको कोई भी चीज़ याद करने की जरूरत नहीं होगी, स्टार्टिंग से लेकर एंड तक विदाउट मेमोराइजिंग एनीथिंग यू विल कम्प्लीट द होल सिलेबस। और जो भी न्यूमेरिकल आप अप्रोच करिएगा सॉल्व करने के लिए, आपको कुछ भी चीज़ याद करने की जरूरत नहीं होगी, आपको मैं इस तरह से डील करूंगा कि आप बिना रटे हर चीज़ आपके दिमाग में फिट रहेगा, ये मेरी गारंटी है। लाइक मैक्सवेल इक्वेशन अगर आपको बताऊंगा तो मैं उससे बाउंड्री कंडीशन कैसे रखना है, जनरली हम बाउंड्री कंडीशन रट लेते हैं, इस केस में ऐसा होगा, इस केस में ऐसा होगा, ऐसा कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। मैं आपको एक जस्ट एक छोटा सा एग्जाम्पल अभी देता हूँ। सपोज जो मैक्सवेल इक्वेशन है लाइक डाइवर्जेंस ऑफ डी इजकल टू रो बी, डाइवर्जेंस ऑफ बी इजकल टू जीरो, कर्ल ऑफ ई इजकल टू माइनस रो बी बाई डॉट टी, कर्ल ऑफ एच इजकल टू जे सी प्लस जे डी, जे सी क्या है कंडक्शन करेंट, जे डी क्या होता है डिस्प्लेसमेंट करेंट। ये सारी चीजें एक एक चीज इन फुल डिटेल में पढ़ेंगे, वट इज दिस बी, वट इज दिस डी, वट इज दिस कर्ल, एवरीथिंग। यहाँ तो जस्ट मैं आपको एक शॉर्ट टाइम में एक आइडिया दे रहा हूँ कि हम किस तरह से प्रोसीड करेंगे। तो सपोज ये अगर आपको उसको आपको ये मैक्सवेल इक्वेशन पता है, ये क्या हो जाएगा सिग्मा ई प्लस डो डी बाई डो डी, ओके, ये हमारे मैक्सवेल इक्वेशन हो गए, चार मैक्सवेल इक्वेशन। इसको हम डिफरेंशियल फॉर्म, इंटीग्रल फॉर्म, सारे फॉर्म, फेजर फॉर्म सब में पढ़ेंगे, डोंट वरी, सारी चीज़ आपके लेक्चर में कवर्ड है। सो सॉरी एम आई ऑडिबल आई थिंक, ओके। सो यहाँ तक क्लियर है। अब अभी से हम अगर बाउंड्री कंडीशन लिखना चाहें तो जो मैं आपको बता रहा था कि जो मेरा जो तरीका रहेगा आपको बताने का, द वे आई विल टीच, लाइक सपोज दिस इज डाइवर्जेंस एंड दिस इज कर्ल ऑपरेटर, ओके। सो डाइवर्जेंस में क्या होगा, जिस दो चीजें मैं आपको जैसे बताऊंगा, जैसे डाइवर्जेंस हमेशा नॉर्मल कॉम्पोनेंट देता है,
कर्ल क्या देता है? टेंजेंशियल कंपोनेंट. ओके, डाइवर्जेंस नॉर्मल कंपोनेंट देता है, कर्ल टेंजेंशियल कंपोनेंट देता है. ठीक है, यानी जो भी इसके आगे वेक्टर फील्ड लगा होगा उसका नॉर्मल कंपोनेंट देगा, कर्ल जो इसके आगे वेक्टर फील्ड लगा उसका टेंजेंशियल कंपोनेंट देगा. डाइवर्जेंस ऑफ डी, यानी डाइवर्जेंस क्या देता है? नॉर्मल कंपोनेंट किसका? डी का. यहाँ डी लगा हुआ यानी इलेक्ट्रिक फ्लक्स डेंसिटी का. तो नॉर्मल कंपोनेंट यानी इसको इस एन से डिनोट करेंगे. सो डी एन वन माइनस डी एन टू इक्वल टू रो वी. ये एक बाउंड्री कंडीशन आ गई इससे. और डी एन वन डी एन टू को लिखा बाउंड्री कंडीशन हमेशा दो मीडियम के बीच में लगता है. सपोज दिस इज मीडियम वन, दिस इज मीडियम टू. वेव हमारा इस मीडियम से इस सेकेंड मीडियम में गया तो इसका जो टेंजेंशियल कंपोनेंट होंगे या नॉर्मल कंपोनेंट होंगे उनके बिहेवियर को बताता है, उनके बीच में रिलेशन बताता है. सो जो डी एन वन और डी एन टू होगा, लाइक डी एन वन मीडियम वन में एंड डी एन टू, इन दोनों का जो डिफरेंस है रो वी के बराबर होगा. ठीक है, ये चीजें आगे हम देखेंगे, ये तो अभी मैं आपको विद इन शॉर्ट टाइम बता रहा हूँ. ठीक है, सो ये मैंने आपको एक तरीका बताया कि अगर आपको मैक्सवेल इक्वेशन सपोज पता है तो आप बाउंड्री कंडीशन डायरेक्टली लिख सकते हैं विदाउट मेमोराइजिंग एनीथिंग. बस आपको ये पता होना चाहिए डाइवर्जेंस क्या देता है और कर्ल क्या देता है. डाइवर्जेंस ऑलवेज गिव नॉर्मल कंपोनेंट ऑफ द वेक्टर फील्ड, जो भी वेक्टर फील्ड इसके साथ ऑपरेटर में यूज अटैच है. कर्ल देता है टेंजेंशियल कंपोनेंट. सो डाइवर्जेंस ऑफ बी, डाइवर्जेंस क्या देता है? नॉर्मल किसका? यहाँ बी है. सो बी एन वन माइनस बी एन टू इजकल टू जीरो. दैट मींस बी एन वन इजकल टू बी एन टू. दिस इज अनदर बाउंड्री कंडीशन. कर्ल ऑफ एच इजकल टू दिस. सो कर्ल क्या देता है? टेंजेंशियल कंपोनेंट देता है. कर्ल विल गिव द टेंजेंशियल कंपोनेंट ऑफ द वेक्टर फील्ड. व्हिच वेक्टर फील्ड हियर? ई. सो कर्ल क्या देता है? टेंजेंशियल. सो ई टी वन माइनस ई टी टू इजकल टू जीरो. सो ई टी वन इजकल टू ई टी टू. व्हाट दिस मीन्स? द टेंजेंशियल कंपोनेंट इज कंटिन्यूअस अक्रॉस द टू मीडियम. यानी जो एक सपोज मीडियम वन है एंड मीडियम टू है, इसके अक्रॉस जो टेंजेंशियल फील्ड होगा वो बराबर होंगे दोनों मीडियम में और कंटिन्यूअस होंगे. ठीक है, ये बोलते हैं. सो मैं आपको यहाँ पे क्यों बता रहा हूँ, जस्ट मैं आपको ये बता रहा हूँ कि इफ यू नो द बाउंड्री मैक्सवेल इक्वेशन, करेक्ट, इफ यू नो दिस मैक्सवेल इक्वेशंस देन यू कैन इजिली राइट द बाउंड्री कंडीशन बेस्ड ऑन दिस टू कॉन्सेप्ट. कर्ल ऑफ एच, कर्ल क्या देता है? टेंजेंशियल कंपोनेंट किसका? यहाँ पे एच का. सो एच टी वन माइनस एच टी टू इजकल टू व्हाट? दिस जे. वेक्टर टर्म में लिखेंगे जे क्रॉस एन. सो करेक्ट, सो दिस इज अनदर बाउंड्री कंडीशन. सो ये मैंने आपको एक तरीका बताया कि मैं किस तरह से लेक्चर में हमने फॉलो किया स्टेप बाय स्टेप. यानी आपका अगर आपको मैक्सवेल इक्वेशन पता है देन यू कैन इजीली राइट द बाउंड्री कंडीशन विदाउट मेमोराइजिंग एनीथिंग. सो दिस इज द वे दैट दिस वे आई विल प्रोसीड एंड आई हैव कवर्ड ऑल द कॉन्सेप्ट्स. ओके, सो इसमें फिर भाई जैसा मैंने आपको बताया टाइम वेरिंग फील्ड्स में मैक्सवेल इक्वेशन, फैराडेज लॉ, सब चीज कवर करेंगे. सारे जितने लॉज हैं मैक्सवेल, जितने बाउंड्री कंडीशन है, जितने इसको हम डिवाइड करेंगे डिफरेंट डिफरेंट मीडियम से, डायरेक्टर टू कंडक्टर, कंडक्टर टू डायरेक्टर, कंडक्टर टू कंडक्टर, डायरेक्टर टू कंडक्टर, है ना. सो इस तरह से हम सारी चीजें कवर करेंगे. ओके, और एक बहुत ही डिफरेंट अप्रोच रहेगा मेरा विथ फुल क्लियरिटी. और आपको कोई भी चीजें याद करने की जरूरत नहीं, जैसे मैंने आपको एक ये एग्जांपल इसलिए दिया कि जैसे बाउंड्री कंडीशन आपको ये सब याद करने की कभी जरूरत नहीं पड़ेगी. आप मैक्सवेल इक्वेशन एक बार समझ जाते हैं देन यू कैन इजीली राइट द बाउंड्री कंडीशन बेस्ड ऑन द मैक्सवेल इक्वेशन जस्ट बाय यूजिंग दिस टू कॉन्सेप्ट. इस तरह से मैं आपको पूरे सिलेबस में हर टॉपिक को इसी तरह से कवर करूंगा. सो ओके, सो इन दिस वे आई विल कवर ऑल द थिंग्स. सॉरी, आई हैव कवर्ड ऑल द थिंग्स. ओके, ऑलरेडी जो भी लेक्चर सब रिकॉर्ड हो रखे हैं. सो अगर आपको ये लेक्चर्स अगर परचेज करना हो तो आप ऐप के थ्रू कर सकते हैं या फिर जो गिवन नंबर है उस पर आप कॉन्टेक्ट करके परचेज कर सकते हैं मॉडुलेशन इंस्टीट्यूट से. करेक्ट, सो इसके बाद में तो आज का जो हमारा मेरा इंटेंशन था. सो जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स है, इम्पॉर्टेंट तो हर चीज़ है बट जो अगर हम क्वेश्चन पेपर से अगर सॉल्व करने के उसमें देखें मैक्सिमम मार्क्स स्कोर करने के लिए, कॉन्सेप्ट वाइज तो एवरीथिंग ईच एंड एवरीथिंग इज इम्पॉर्टेंट बट इफ यू वॉन्ट टू स्कोर मोर इन योर एम आई एग्जाम देन यू हैव टू फोकस ऑन द टॉपिक्स दैट हैज बीन आस्क्ड मोस्ट ऑफ द टाइम्स. ओके, इन द प्रीवियस ईयर्स. सो ये जो कुछ ऐसे टॉपिक्स जिनका भी मैंने ओरली नाम लिया, ये ऐसे हैं जिनसे क्वेश्चन आने ही आने हैं, कंपल्सरी फिक्स्ड, ऑलरेडी फिक्स्ड है. ईच एंड एवरी ईयर यू विल सी द क्वेश्चंस फ्रॉम दिस टॉपिक्स. सो इफ यू कवर दिस टॉपिक्स देन यू कैन अचीव मोर एंड मोर मार्क्स. ओके, so without wasting any time I'm concluding here. okay, so if you are interested to purchase these lectures then you can contact on this number of Modulation Institute and or either you can purchase from the
modulation is to tap. Okay, so this is all for today. Thank you. We'll meet in the next class.